कॉलर जुड़ गए हैं, बात कर लेते हैं। पहली कॉलर हैं रेणुका जी, स्वागत है आपका। हाँ नमस्कार जी नमस्कार मैम। और हकीम साहब को मेरा बहुत बहुत सलाम। जय हिंद, स्वागत है रेणुका जी आपका। मेरी एक फौजी फैमिली है और मैं आपका 10 साल से मैं आपके प्रोग्राम देखती हूँ। एक तो आपको देख के ही ऐसा लगता है कि इतने हसीन हैं आप कि बीमारी वैसे ही दूर हो जाती है। बहुत धन्यवाद। तो हाँ, और मैं दवाइयाँ ले रही हूँ। आपके जो 10 साल हो गए, पहले मेरे हाथ पैरों में दर्द होता था, मैंने दवाई ली। अभी मेरी बहुत फैमिली को दवाई दिलाई है और आपके एक डॉक्टर हैं भूपेंद्र सिंह है, जिनका कोड नंबर 40 है, वो मुझे बहुत हेल्प करते हैं। हाँ, तो अभी मेरी प्रॉब्लम कुछ 2-3 साल से, मेरा बेटा आर्मी में रिटायर्ड है और उसका 56 साल उम्र है। अच्छा। तो उसको 7-8 साल से, हकीम साहब ये मेरे ध्यान से सुनिए, आई विल बी वेरी ग्रेटफुल टू यू। वो क्या है कि 7-8 साल से जब भी खांसी आती है ना, जुकाम वगैरह कुछ नहीं है, कोई शुगर नहीं, कोई ब्लड प्रेशर नहीं, कोई कोलेस्ट्रॉल नहीं। ही इज 6 फीट 4 इंच का बेटा है। अच्छा। और उसको जैसे ही पानी पीता है या चाहे तो वो जैसे नहीं होता कोई खाना फंस जाता है तो खांसी आती है। मैं समझ गया। तो मैंने आपसे कांटेक्ट किया। उसका लंग्स का कैमरा से वैसे सब कुछ टेस्ट हो चुका है, कुछ भी नहीं है और वैसे खांसी जुकाम नहीं होता है उसको। अब आखिर माजून केयर मंगाई, वो 2-3 डब्बे खाए, फिर तुलसी का बोला, वो तुलसी का डब्बा भी खा लिया। अभी एक केयर के कैप्सूल खा रहा है, थोड़ा फर्क आया है, पर अभी तक उसकी जैसे ही निवाला जाता है गले में तो उसकी इतना मुंह लाल हो जाता है खांसी। तो मुझे कुछ हेल्प करिए आप। जरूर जरूर, मैं समझ सकता हूँ इस तकलीफ को। और इसमें देखिए 5, 6, 7 महीने भी लग सकते हैं। माजून आर केयर तो छोड़िए नहीं। और याद रखें कि जब भी वो कुछ खाएं तो सीधा बैठ के खाएं और बात ना करें। ये नॉर्मल आदमी के लिए भी हिदायत है और आपके साहबजादे के लिए ख़ास तौर पर। और एक चुटकी में एक बार ये आता है चिलगोजे का गोंद, एक चुटकी आप माजून आर केयर में मिलाकर खा लिया करें दिन भर में एक बार। माजून आर केयर आप 2 बार खा सकते हैं, लेकिन गोंद चिलगोजा एक ही बार खाया करें। और गर्म पानी 5 बार बच्चे को पिलाया करें। तो मुझे उम्मीद है कि आपकी ये परेशानी भी अच्छा होना मुमकिन है।